जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे यहाँ श्रुति मोबाइल में यूँ ये लकी ड्रॉ कॉन्टेस्ट चल रहा था, जिसका फर्स्ट प्राइज था ये सैमसंग का फ्रिज, जो कि 20 साल की वारंटी के साथ आता है। तो हमारे लकी ड्रॉ का कॉन्टेस्ट का अनाउंसमेंट पिछले हफ्ते हुआ था और ये फ्रिज लगा है किचन भाई को, जो कि कुछ ही देर में आ रहे हैं। तो चलिए आइए उनसे मिलते हैं। भाई को ये सैमसंग का 18,000 का फ्रिज, जो कि 20 ईयर के वारंटी के साथ आता है, वो फर्स्ट प्राइज में लगा है।